दोस्तों इसमें क्या प्रॉब्लम है समझ में नहीं आ रहा है। ये कट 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 आवाज़ करता जा रहा है। अरे दोस्तों मैं इसको ओपन कर कर दिखाता हूँ, देखता हूँ कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। कोई बटन काम नहीं कर रहा है इसका, ये डुब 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 कर रहा है बटन। और ये देखिए मैंने इसको खोल दिया और खोल कर इसमें देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। सब प्रॉब्लम ऐसे समझ में आ तो नहीं रही है, जैसा लग रहा है सब कुछ सही है, पर ये जो है आवाज़ करता ही रह रहा है, ये कट कुट। अब मैं ये पावर सप्लाई बोर्ड से इसमें से मदरबोर्ड का कनेक्शन हटा देता हूँ, निकाल देता हूँ। फिर मैं देखता हूँ कि ये कट का आवाज़ कर रहा है या नहीं। तो दोस्तों कट का आवाज़ तो कर नहीं रहा है क्योंकि पूरा क्लियर हो गया है। ऊपर आप देख सकते हैं ये देखिए लाइट जो ब्लिंक ब्लिंक कर रही है, मतलब ये हमारा फॉल्ट जो है अरे पावर सप्लाई बोर्ड का ही हमारे फॉल्ट आया है। ये लाइट आप ध्यान से देखिए हल्का हल्का ब्लिंक कर रही है। और ऊपर देखिए ये जो है बंद हो गया है, किरकिट करना बंद हो गया है, ऊपर लाइट भी ऑफ है। मशीन का सारा इशू पावर सप्लाई बोर्ड का ही आ रहा था। पावर सप्लाई बोर्ड काम नहीं कर रहा था, जिसकी वजह से मेरा मशीन काम नहीं कर रहा था और ना कटिंग हो रहा था, ब्लिंक का आवाज़ आ रहा था। दोस्तों मैंने ये पावर सप्लाई बोर्ड ऑर्डर किया, ऑर्डर करके मैंने मंगवाया। दोस्तों अगर ये भी पावर सप्लाई बोर्ड अगर आपको चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन में अपना नंबर दे दूँगा, आप कॉन्टेक्ट करके मंगवा सकते हैं मुझसे। दोस्तों ये पावर सप्लाई बोर्ड मेरा आ चुका है, मैं आपको दिखाऊँगा इसे फिट करके ये कैसे ये काम करता है। तो दोस्तों बने रहिए वीडियो में, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा दोस्तों, तो समझ में नहीं आएगा। अब इसको करते हैं दोस्तों ओपन मशीन को, उसके बाद पावर सप्लाई बोर्ड हम इसमें फिट करेंगे। तो देखते हैं दोस्तों कैसे इसको ओपन किया जाए। ओपन करने के बाद आपको मैं दिखा रहा हूँ। दोस्तों जब तक ये मशीन ओपन हो रहा है तब तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन बटन दबा दीजिएगा ताकि आपको ऐसा ही वीडियो मिलती रहे, ताकि आपको मशीन को लेकर कोई फॉल्ट ना हो। और दोस्तों कोई भी अगर फॉल्ट आए आपको तो आप मुझसे डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन में अपना नंबर दे दूंगा। दोस्तों सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है दोस्तों। लाइक आप करिए, आपकी एक लाइक की वजह से मेरा मनोभाव बढ़ता है, जिससे मैं और भी वीडियो बनाकर ला सकता हूँ, लाऊँगा। ठीक है दोस्तों बने रहिए वीडियो में। अब ये ओपन हो चुका है, अब देखिए क्या होता है इसमें। आहिस्ते आहिस्ते से देखिए दोस्तों यही सप्लायर बोर्ड है, सप्लायर बोर्ड पावर सप्लाई बोर्ड। दोस्तों ये फैन है और ये मदर बोर्ड है दोस्तों। हमारे मशीन में ये पावर सप्लाई बोर्ड का इशू आ रहा है दोस्तों। हम इसी को चेंज करेंगे। ये दोनों सॉकेट बाहर निकालेंगे, ये और एक ये मदरबोर्ड का सॉकेट। ये दोनों सॉकेट पावर बोर्ड का है, पावर सप्लाई का है, ये मदरबोर्ड का है। दोनों सॉकेट बाहर जाएगा तभी नी वाला ये अटैच होगा। ये नी वाला मैं इसमें लगाऊंगा। देखते हैं आगे वीडियो में बने रहिए। निकाल दिया है, ये सॉकेट इसी तरह लगेगी, ठीक है। और ये सॉकेट भी इसी तरह लगेगी इस बारे में। मैं भी बाहर निकाल रहा हूँ इसको, और मैं इस बोर्ड को बाहर निकालूंगा और न्यू बोर्ड फिट करूंगा। तो इन कर दिया है, मैं ऊपर से लगा के दिखा रहा हूँ आपको कि क्या इश्यू है इसमें। इसमें पावर सप्लाई बोर्ड ही ख़राब था। मैं आपको मशीन चालू करके दिखाऊंगा। मैंने पावर बटन ऑन किया, इसे बटन ये भी ऑन किया। दोस्तों ये मेरा मशीन एकदम फिट है, आप देख सकते हैं मशीन पे ये सारा कुछ सही हो गया है। सारा मूवमेंट हो रहा है। सारा चेक कर तो सब कुछ सही है दोस्तों। मतलब ये इसमें पावर बोर्ड ही ख़राब था दोस्तों, मैंने इसे चेंज कर दिया है। मेरा मशीन एकदम सही हो गया दोस्तों। मैं अभी इसको फिट करके अच्छे से दिखाऊंगा आपको। दोस्तों ये बोर्ड को मैंने यहाँ से निकाल लिया है, बोर्ड मेरे हाथ में है। यहाँ रखूँगा
मैं दूसरा बोर्ड में लगाऊंगा। इससे पहले मैं इसको साफ़ सफाई थोड़ा कर लूँ। दोस्तों ये साफ़ हो गया। इसमें मैं अपना बोर्ड लगाऊंगा, न्यू वाला। बोर्ड को हम फिट करेंगे। ये बोर्ड लूँगा, ठीक है सर, इसमें हम लगाएंगे। सारी नटों को मैं इसमें लगाऊंगा। दोस्तों ये बोर्ड हो गया है फिट। मैंने चारों पेज को अच्छे से टाइट कर दिया है। बोर्ड हो गया है फिट दोस्तों। मैं इसे फिट करूँगा। फिट करने के बाद मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो मैंने इसे कर दिया है फिट, सारा बोर्ड मैंने कर दिया है फिट। अब ये हो गया हिट। मशीन मेरा चलेगी धुआंधार। मशीन को अपने स्टैंड पे लगा दिया हूँ और इस मशीन का मैं भी ये पेच है, ये चारों पेज में 12 नंबर का पेज है। तो चारों पेज में फिट करूँगा इसमें। दोस्तों मशीन पूरी तरीके से हो गया है फिट। मैंने पावर बोर्ड भी लगा दिया, अरे पावर प्लग भी लगा दिया, इधर से अडेप्टर भी लगा दिया जो मेरे कंप्यूटर में जाता है। मैं दिखाता हूँ, हमें दिखाऊंगा कटिंग करके ये क्या है इसके कंडीशन। दोस्तों मैं ये कटिंग करने वाला हूँ। चालू हो गया है। तो मैं अब कटिंग करूँगा दोस्तों। ये सेटिंग हो चुका है, ये कटिंग होगा। देख सकते हैं कटिंग चालू हो गया। ये कटिंग हो गई है। फिनिशिंग हुई है दोस्तों मेरा कटिंग। देख सकते हैं दोस्तों सब कुछ परफेक्ट।